Now, characteristics of sound. Pitch. Frequency of sound in which type brain catch or think is called pitch. Now, pitch and frequency depends to each other, but we can't write mathematically. जैसे कि हम लोग पिच के बारे में अभी पढ़ रहे हैं, तो जब आप किसी साउंड को सुनते हो और फिर डिसाइड करते हो कि इसकी आवाज़ कितनी सुरीली है या फिर मोटी है, तो वही पिच है. Pitch and frequency depends to each other, but we can't write mathematically. पिच और फ्रीक्वेंसी एक दूसरे पे डिपेंड्स तो करती है, लेकिन आप इसे मैथमेटिकली नहीं लिख सकते हो. हम लोग ये कह सकते हैं पिच इज दैट कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साउंड बाय विच वी कैन डिस्टिंग्विश बिटवीन डिफरेंट साउंड्स ऑफ द सेम लाउडनेस. यदि कोई दो आदमी बोल रहा है तो आप उसके साउंड को समझ सकते हो कि ये कौन बोल रहे हैं और ये कौन बोल रहे हैं. वही बात है कि ये पिच की वजह से हम लोग पहचान लेते हैं, जबकि लाउडनेस दोनों की सेम ही होती है. द पिच ऑफ साउंड्स डिपेंड्स ऑन द फ्रीक्वेंसी ऑफ वाइब्रेशन. पिच ऑफ साउंड डिपेंड्स करता है फ्रीक्वेंसी ऑफ वाइब्रेशन पे, बिकॉज द पिच ऑफ साउंड इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू इट्स फ्रीक्वेंसी. जो साउंड के पिच होते हैं वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं साउंड के फ्रीक्वेंसी के. कुछ और पॉइंट्स हैं, जैसे a man's voice is flat having a low pitch, whereas the woman's voice is shrill having a high pitch. Okay, now loudness. The loudness of sound is a measure of the sound energy reaching the ear per second. या हम लोग कह सकते हैं कि साउंड की कितनी एनर्जी हमारे ईयर ड्रम तक पहुंच रहा है प्रत्येक सेकंड में. अगर दूसरी भाषा में हम लोग कहें तो हम लोग कह सकते हैं डिसाइडिंग ऑफ लिसनिंग ऑफ साउंड इज कॉल्ड लाउडनेस. जब आप किसी साउंड को सुनते हो फिर डिसाइड करते हो कि ये लाउड है कि नहीं है, तो फिर आप इस लाउडनेस को कंफर्म कर सकते हो. इट मीन्स व्हेन वी लिसन आफ्टर वी कैन से साउंड हैव द लाउडनेस और नॉट. और एक बात हम लोग इसमें कह सकते हैं, परपेंडिकुलरली डायरेक्शन ऑफ साउंड्स वेव व्हेन पासेज एरिया पर एनर्जी ऑफ साउंड्स वी कैन से इट इज इंटेंसिटी ऑफ साउंड. Its SI unit is watt per meter square. Now, the threshold of hearing. Human ear can hear 10 to the power minus 12 watt per meter square to 1 watt per meter square. ये ह्यूमन के थ्रेशोल्डिंग ऑफ हियरिंग होते हैं. मिनिमम जो थ्रेशोल्ड ऑफ हियरिंग है वो 0 है dB एंड मैक्सिमम 120 dB डेसिबल.